ओके। मैं अमित सिसोदिया गांधीनगर निवासी हूँ। मुझे पिछले 2-3 साल से ब्लड प्रेशर का, थायराइड का और स्नोरिंग, स्लीप एपनिया का प्रॉब्लम था, जिसकी मेरा वेट भी बढ़ा हुआ था, जिसकी वजह से मुझे स्लिप डिस्क का भी प्रॉब्लम हो गया था। मैंने काफ़ी एलोपैथिक ट्रीटमेंट लेने के बाद भी कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा था। फिर मुझे फादर फरेरा योग इंस्टीट्यूट के बारे में पता चला। मैंने यहाँ पे आके 15 दिन थेरेपी लिया। इन 15 दिन में मेरा ब्लड प्रेशर बिल्कुल नॉर्मल हो गया, और जिसका कि मुझे टैबलेट लेने का ज़रूरत नहीं पड़ रहा है। और मेरा वज़न भी 7 किलो कम हुआ। और मेरे जो मुझे खर्राटे आते थे, रात को सोते सोते सांस रुक जाती थी, उसमें भी काफ़ी आराम हो चुका है अभी। और पहले से नेचर की तरफ जाते हुए काफ़ी अच्छी फीलिंग आ रही है। हम जो भी अपना करते हैं, थोड़ा समय देना पड़ता है, बट लेकिन उसके फायदे बहुत अच्छे हैं। शरीर भी धीरे धीरे करके पहले से और स्वस्थ होता जा रहा है, और आराम काफ़ी पहले से हो चुका है। तो मैं सबसे कहूँगा कि आप नेचुरोपैथी की ओर जाएं, एलोपैथी के पीछे उतना नहीं भागें। धन्यवाद।